औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। देसनास किचन में आप सबका वेलकम है। तो आज हम बना रहे हैं फुल वायरल होने वाली ये शीट, जिसको आप लोग समोसा शीट भी कह सकते हैं, आप लोग इसको जो है रोल शीट भी कह सकते हैं, आप इसको जो है सॉफ्ट पराठा भी कह सकते हैं, आप इसको जो है लज़ानिया शीट भी कह सकते हैं। जो इस रमज़ान जो है ये बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है और हर कोई इसको बना रहा है इफ्तारी में। तो मैंने सोचा चले हम क्यों पीछे रहें, हम भी बनाते हैं। यहाँ पर आप लोगों ने सबसे पहले एक एग लेना है, उसके बाद जो है वो आपने इसमें 1 कप जो है आपने मिल्क का ऐड करना है इसमें। उसके बाद आपने जो हाफ़ से भी थोड़ा कप जो है वो आपने इसमें वाटर का ऐड करना है, थोड़ा सा आपने इसमें नमक ऐड करना है और उसके बाद 1 कप जो है वो आपने इसमें मैदे का ऐड कर लेना है। क्वांटिटी आप ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, आप लोग अपनी फैमिली के हिसाब से बना लीजिएगा, क्योंकि मैंने अपनी फैमिली के हिसाब से बनाया। आप क्वांटिटी को जो है वो ज़्यादा भी कर सकते हैं, तमाम चीज़ों को आप लोग ज़्यादा कीजिएगा तो वो आप लोगों की क्वांटिटी जो है वो ज़्यादा हो जाएगी। अच्छी तरह से आपने इसको बीट करना है, आप लोग देख सकते हैं इस तरह से आपने कुछ इसकी थिकनेस रखनी है। और उसके बाद फिर आप लोगों ने पैन लेना है, उसमें आपने कुकिंग ऑयल ऐड करना है और ऑयल को जो है वो आप लोगों ने पूरे पैन में फैला लेना। उसके बाद फिर आपने मिक्सचर को इसके अंदर ऐड करना है। आप लोग जितनी जो है जो आप लोग पतली शीट बनाएंगे उतना ही ज़बरदस्त जो है वो आप लोगों का रोल तैयार होगा, आप लोगों का जो है समोसा शीट तैयार होगी। बस आप लोगों ने इसको फ्लिप करना है, दोनों साइड से लाइट फ्लेम पर कुक करना है ताकि ये अच्छी तरह से जो है वो कुक हो जाए। अगर आप लोग हाई फ्लेम पर करेंगे तो इसका खूबसूरत सा जो गोल्डन कलर है वो नहीं आएगा और जो है ये जल जाएगी और अंदर से ये कच्ची भी रह जाएगी। बस आपने दोनों साइड से कुक करना है। इतने में आप लोग जल्दी जल्दी वीडियो को लाइक कर दीजिए, न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन करना मत भूलिएगा। उन तमाम लोगों का मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया, मेरी वीडियो को लाइक करते हैं, उन सबका मैं बहुत ज़्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ। बस आप देख सकते हैं कितनी ज़बरदस्त और सॉफ्ट जो है हमारी ये शीट तैयार हुई है। अच्छा, बच्चे जो है इसको इसी तरह से भी खा लेते हैं और बच्चों के लिए भी अच्छी चीज़ है। अगर आप लोग चाहें, आप लोग मैदे की जगह अगर आप लोग इसमें आटा ऐड करें, गंदम का जो आटा होता है वो आप इसमें ऐड करें तो बच्चों के लिए एक हेल्दी और ज़बरदस्त जो है ये पराठा बन के तैयार होता है। आप लोगों ने देखा कितना सॉफ्ट है, बच्चे बहुत ज़्यादा शौक से ये खाते हैं। बस आप लोगों ने फिर क्या करना है, आप लोगों ने इस पर केचप लगाना है या पिज़्ज़ा सॉस लगाना है या कोई भी आप लोग जो है फिलिंग तैयार करते हैं, जैसे चिकन की होगी या वेजिस की होगी, कोई भी आप लोग फिलिंग तैयार करते हैं आप लोगों ने इसमें वो ऐड करनी है। आप लोग इसमें चीज़ ऐड कर सकते हैं, आप लोग चीज़ को जो है स्किप भी कर सकते हैं। किसी भी तरह से जो है वो आप लोग अपने टेस्ट के मुताबिक इसको बना सकते हैं। आप लोग इसको रोल बनाएं, आप लोग इसको डीप पराठा बना लें, आप लोग चाहें तो आप इसको समोसे की शेप भी दे सकते हैं, आप इसको रोल की शेप भी दे सकते हैं। फुल वायरल हो रही है इस वक्त ये रेसिपी। बस फिर आपने इसको दोनों साइड से कुक करना है। वो कुक इसलिए करना है ताकि जो इसकी जो चीज़ है वो अच्छे से जो है वो मेल्ट हो जाए। बहुत मज़ेदार, बहुत ज़बरदस्त लगती है, इतनी ये सॉफ्ट सी बनती है, सबको बहुत पसंद आई, बच्चे बहुत ज़्यादा शौक से खाते हैं। तो आप लोग इस इफ्तारी में ज़रूर बनाएगा। आप लोग इसको सहरी में भी बना सकते हैं, आप लोग इसको इफ्तारी में बना सकते हैं। कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएगा कि आप लोगों को मेरी जो आज की रेसिपी कैसी लगी। इस तरह से अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।